मधुमक्खियों की ये ध्वनि ये अपने साथियों के लिए निकाल रही हैं और ये इंडिकेशन दे रही हैं कि इनके आसपास 500-600 मीटर या 1 किलोमीटर के दायरे में ही बहुत प्रचुर मात्रा में जो है नेक्टर उपलब्ध है और पोलन ग्रेन्स उपलब्ध हैं, जो कम से कम मेहनत में ये अपने बी हाइव में ला सकती हैं और ये दिशा भी बता रही हैं उसमें।